अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बहुत सारे जो लोग हैं वो मिक्सर मशीन के हवाले से कॉल्स करते हैं और इसकी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं और ख़रीदना चाहते हैं। ये मिक्सर मशीन जो है वो आपको पता होगा, जैसे कि हमारे नॉर्मल जितनी भी कंस्ट्रक्शन हो रही होती है, कहीं घर बना रहे हैं, ठीक है, या जहाँ पे भी कंक्रीट वगैरह का काम हो रहा है, तो नॉर्मल लेबर लगाते हैं तो एक तो प्रॉपर तरीके से मटेरियल मिक्स नहीं होता, दूसरे नंबर पर जो है वो टाइम काफ़ी ज़्यादा लेबर लगा देती है। तो उस हवाले से ये एक अच्छी सहूलत है। एक मिक्सर मशीन की जो है वो आप अपना जहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं वहाँ पे आपके पास मिक्सर मशीन होता है, तो जल्दी से इसमें मटेरियल डाला और जल्दी जल्दी इसको मिक्स करके इसमें से निकाल लेते हैं। और भी ये मिक्सर मशीन जो है ये टाइल वगैरह बनाने के लिए या जो ब्लॉक बनाने के मैनुअल प्लांट हैं उनमें इस्तेमाल होती है। जो ऑटो प्लांट है उनके लिए तो बड़े मिक्सर मशीन होते हैं, लेकिन जो मैनुअल हैंड से टाइल वगैरह बनती हैं या दूसरी चीज़ें ब्लॉक्स हैं, उस हवाले से ये जो मिक्सर मशीन है उसके लिए भी इस्तेमाल होता है। तो ये जो मिक्सर मशीन है, इसमें एक मिक्सर मशीन है जो हाफ़ बोरी का होता है, दूसरा कैपेसिटी का है 1 बोरी का, फिर है डबल 2 बोरी का की कैपेसिटी वाला मिक्सर मशीन है। तो इसमें मुख्तलिफ साइज़ के मिक्सर मशीन है। जो प्राइस रेंज है इनकी तकरीबन 1 लाख रुपए से लेके 4.5 लाख रुपए तक ये वाली मिक्सर मशीन है। ख़रीदने के लिए जो या इन्फॉर्मेशन लेने के लिए नीचे हमारे ऑनलाइन स्टोर का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में। आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो आगे ये मिक्सर की मज़ीद डिटेल जो है मुकम्मल डिटेल आ जाएगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।